गर्मी से बचने के लिए आदमी पूरे शरीर पर बर्फ बांध लेता है, पर आदमी के शरीर की गर्मी से बर्फ पिघल जाता है। आदमी फ्रिज में घुस जाता है ताकि खुद को ठंडक दे सके, पर आदमी के शरीर की गर्मी से फ्रिज भी जल गया। गुस्से से आदमी का खून खौल उठता है। यह देख आदमी का कछुआ अपने पीठ पर बर्फ का घर ले आता है। अब आदमी मजे से बर्फ के घर में अपनी गर्मी दूर करता है और कछुआ रो रहा है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं